أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل ان الله نعم ما يعيدكم به ان الله كان سميعا بصيرا حضرات گرامی آداب و حقوق کے سلسلے میں بات چل رہی تھی اسے آداب اور حقوق کے موضوعات کافی وسیع ہیں بہت لمبا سلسلہ چل سکتا ہے ہم نے بنیادی طور پر جو اہم اہم باتیں تھیں جن کے حقوق و آداب کا پاس و لحاظ رکھنا بنیادی طور پر ضروری تھا معلوم کی آج ہم لوگ خلاصے کے طور پر حقوق اللہ اور حقوق العباد کو معلوم کریں گے کیونکہ اسلامی تعلیمات کا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ کا حق ادا کرو اور اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرو بندہ ہو تو اللہ کی بندگی کرو اور اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کیا کرو یہ دونوں بہت ضروری ہے حقوق اللہ اور حقوق العباد کہا جاتا ہے قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو ساری تعلیمات کا نچوڑ اور خلاصہ آپ کو یہی ملے گا کہ اللہ کا حق اور اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کیا کرو حاضرین اللہ تعالیٰ کا حق صرف اور صرف ایک ہے اور وہ ہے اللہ کی عبادت کی جائے اللہ کی عبادت ہو توحید کے ساتھ خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو اب ہمیں یہ معلوم کرنا ہے کہ عبادات کی قسمیں کیا کیا ہیں جن کو صرف اللہ کے لیے بچا لانا ہے تو اس میں کافی تفصیل ہے کہ ظاہری اعمال ہیں کچھ باطنی اعمال ہیں جیسے دل میں ارادہ کرنا نیت کرنا توکل کرنا بھروسہ کرنا استغاثہ کرنا فریاد کرنا یہ ساری باتیں عبادت ہیں اللہ کے لیے ہونا چاہیے ظاہری طور پر عزت کے خاطر ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا رکوع کرنا سجدہ کرنا دعا کرنا نظر و نیاز کرنا منتیں ماننا قسمیں کھانا طواف کرنا قربانی کرنا ذبح کرنا یہ ساری باتیں عبادت ہیں جو صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے بندہ اگر اللہ تعالیٰ کے حق میں کبھی کوتاہی کر بیٹھتا ہے تو اللہ تعالیٰ چاہے تو اس کو معاف کر دیں لیکن حقوق العباد میں اگر کوتاہی کرتا ہے حقوق العباد میں حق تلفی کیا ہے اللہ شہید کو بھی معاف نہیں کرتا شہید کو بھی اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا یغفر للشہید کل دم شہید کے ہر گناہ کو معاف کر دیا جاتا ہے سوائے الا الدین قرض لے کے رکھا ہے یہ بندے کا حق ہے تو اس کو معاف نہیں کیا جاتا ہے حاضرین آئیے حقوق العباد کو معلوم کرتے ہیں یہ بہت اہم ہیں کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ کے جو بندے بہت ہیں جتنی مخلوقات ہیں سب اللہ کے بندے ہیں
تو اللہ کی مخلوقات کے حقوق کی اہمیت کیا ہے؟ ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ النساء کی آیت نمبر 58 پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں تک پہنچا دیا کرو, اور شریعت کے سارے احکامات کو امانت سے اللہ تعالیٰ نے تعبیر کیا. سورۃ الاحزاب میں اللہ نے فرمایا انا اردنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جہولا. امانت کے بوجھ کو ہم نے آسمان پہ, زمین پہ, پہاڑ پہ پیش کیا, سب ڈر گئے اور اٹھانے سے انکار کر دیے, یعنی شریعت کے احکام, انسان اس کو اٹھا لیا. تو شریعت کی یہ جو احکام, حقوق اللہ, حقوق العباد, ان کو ان کے حقداروں تک پہنچایا کرو. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ, اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو, کچھ بولو, کچھ کہو, انصاف کے ساتھ بولو, ایسا نہ ہو کہ اپنے دل کی بھڑاس ہٹانے کے لیے, حسد اور بغض کا ریئیکشن کرنے کے لیے, یہ انتقامی کاروائی کرتے ہوئے موقع ملا سو اب جو ہے ان کے خلاف اناپ شناپ بولو, یا موقع ملا چلو اب اس کے عزت و ناموس کو برباد کرو, موقع ملا اس کے مال و اولاد کو برباد کرو, موقع ملا اب جو ہے اس کے اعتبار, اس کے ہر حقوق کو پامال کر دیا کرو. نہیں, عدل کے ساتھ بولو, عدل کے ساتھ بولو, ورنہ یہ حقوق العباد میں آئے گا. تم نے کیا کہا, کیا کہا, کیا بولا, کیا کامنٹ کیا, کیا تبصرہ کیا, اگر وہ برحق نہیں ہے, یہ غیبت میں داخل ہے, کر قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ پکڑے گا اور کہے گا جا بندے سے پہلے پوچھ لے, مانگ لے اور اس کا معاملہ صاف کر لے, ورنہ میں نہیں کرنے والا. اور یہ بات یاد رکھیے, انصاف اور ظلم یہ دونوں اپوزٹ ہیں, ظلم اور انصاف دونوں اپوزٹ ہیں. ظلم تین چیزوں پہ ہوتا ہے, انسان کے جسم و جان پہ ہوتا ہے نمبر ایک, نمبر دو انسان کے مال پہ ہوتا ہے, اور نمبر تین انسان کے عزت و آبرو پہ بھی ہوتا ہے. اب حقوق العباد میں یہ تین بنیادی باتیں یاد رکھنا کہ میرے ذریعے سے کسی بندہ یا کسی مخلوق کے ان تین باتوں پہ ظلم نہ ہو پائے, ہونے پائے, بلکہ ان تین چیزوں کے معاملے میں انصاف ہو. ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعم ما یعیدکم بی, اللہ تعالیٰ تمہیں کیا بہترین باتوں کا حکم دے رہا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا, اللہ تعالیٰ سننے والا, دیکھنے والا, تم کیا کہہ رہے ہو, کیا بول رہے, کوئی دیکھے نہ دیکھے, کوئی سنے نہ سنے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے, اللہ کو جواب دینا پڑے گا. حاضرین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق العباد کی بڑی اہمیت بیان کی ہے, خاص طور سے ان تین باتوں میں, انسان کے جسم و جان, انسان کے مال, اور انسان کے عزت و آبرو کے تعلق سے ہمیں بہت ہوشیار چوکنا رہنا کہ کہیں میرے ذریعے سے اللہ کے بندوں کے جسم و جان پہ ظلم نہ ہو, اللہ کے بندوں کے مال پہ ظلم نہ ہو, اللہ کے بندوں کے عزت و آبرو پہ ظلم نہ ہو. ابھی آپ نے سنا حقوق العباد کی اتنی اہمیت ہے کہ شہید کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, لیکن اگر حقوق العباد میں کوئی مسئلہ ہے تو اللہ تعالیٰ اس وقت تک معاف نہیں کرتا جب تک کہ وہ بندہ معاف نہ کرے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. توبہ نصوح, توبہ اللہ کے پاس, توبہ قابل قبول ہونے کے لیے یاد رکھیے, جہاں پر دیگر شروط ہیں, آپ نے رویا, گڑ گڑایا, بہت رویا ہے, بہت احساس ہوا, شرمندگی ہوئی, ندامت ہے, آئندہ گناہ نہیں کریں گے, سب کچھ آپ نے چھوڑ دیا ہے, چاہے لاکھ صدقات خیرات کریں, حج عمرہ تلاوت اذکار ذکر عبادت بندگی نماز روزہ آپ نے بہت کیا ہے, حقوق العباد میں کوتاہی آپ نے کی ہے, یہ سارے عبادتیں اپنی جگہ پر, اللہ معاف نہیں کرے گا جب تک وہ بندے سے معافی نہ مانگو. اسی لیے ہمیں بہت چوکنا رہنا ہے کہ ہم نماز پڑھنے تو آ رہے ہیں,
नमाज के बाद भी हमारी गइबतों से आगाज तो नहीं हो रहा है, अस्कार कर रहे, तिलावत कर रहे हैं, उसके बाद कहीं हमारी जिंदगी में किसी के हक तलफी तो नहीं हो रही है कि किसी की इज्जत और आबरू और किसी के माल, किसी के जिस्म और जान पे हमला तो नहीं हो रहा है। याद रखें, बोलो तोलो फिर बोलो, इंसान को इसी में बर्बाद करता है शैतान, जबान का गलत इस्तेमाल। जबान का कंट्रोल करो, कंट्रोल करो, नफ्स में बहुत सारा की बहुत बातें आएंगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, जो इंसान अपने नफ्स से मुजाहदा कर लिया वही कामयाब है, और जो नफ्स की हर बात को सुन लिया। हमारे नफ्स में बहुत सारी बुराइयां हैं, हमने इससे पहले मालूम किए हैं। नफ्स के हुकूक और आदाब में उसमें एक चीज ये है, मा खला जसद मिन हसद, हर एक जिस्म में हसद है, उसको कंट्रोल करो, उसका रिएक्शन मत किया करो। इसमें हिर्स हवस है, कंट्रोल किया करो। इसमें बढ़पन है, इसमें जीतने का मादा है, हमेशा मैं जीतूं, मेरा चलना चाहिए, उसका क्या, इसका क्या। याद रखो, इन सब चीजों को कंट्रोल करो, हुकूकुल इबाद में कहीं ना आ जाए। तो हमारे तौबा इस्तगफार जो रमजान के मकसद है, उस वक्त तक अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं जब तक हमने हुकूकुल इबाद में अगर कुछ किए हैं उससे माफी तलाफी ना कर लें। हाजरीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे मुस्लिम की हदीस है, मुफलिस कौन है, मनिल मुफलिस, मुफलिस कौन है, अतदरूना मनिल मुफलिस, मुफलिस कौन है जानते हो। सहाबा किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, हम तो ये समझते मुफलिस कंगाल वो है जिसके पास फीना मल्ला दिरहम लहू वला दीनार, जिसके पास ना दीनार और दिरहम है, मल्ला दिरहम लहू वला मता, जिसके पास मालो मता नहीं है। नबी ने फरमाया, नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो इंसान है जो नेकियों के पहाड़ लेके आएगा, नमाज है, रोजा है, हज है, ज़कात है, सदकात है, खैरात है, तिलावत है, अस्कार है, और सदका तो खैरात किया है, नेकियों बहुत नेकियों के पहाड़ लेके आया है, लेकिन किसी की गइबत किया होगा, किसी के पीठ पीछे कुछ कहा होगा, यहां तबसरा किया, वहां कमेंट किया है, और किसी का माल हड़पा होगा, किसी के जिस्म जान पे जुल्म किया होगा, किसी की इज्जत को उछाला होगा, और किसी के माल को बर्बाद किया होगा, धोखा दिया होगा, और फिर किसी के जिस्म जान पे जुल्म किया होगा। आप देखते जाओ इन तीन बातों को बुनियाद बनाकर, किसी के माल को धोखा दिया, किसी को ठगाया, किसी के माल को लिया लेने के बाद दिया नहीं, कर्जा लिया, कर्जा लेने के बाद वापस नहीं किया, फिर इसी तरह से बहुत सारे लोग इन्वेस्ट लेते हैं, उसके बाद फिर उनका हक अदा नहीं कर रहे हैं, गुंडों से उनको डराया जाता, धमकाया जाता है। याद रखो, यहां तो बच जाओगे लेकिन अल्लाह के पास क्या जवाब दोगे, हाँ, तुम्हारे सारी इबादतें बर्बाद। आगे सुने, इसी तरह से आपने किसी के जिस्म जान पे जुल्म किया है, और कयामत के मैदान में जानवरों के दरमियान भी इंसाफ होगा, यहां तक के वो बकरी जो सींग वाली है, जिसने बेसिंग को सिंग मारा होगा, कल कयामत के मैदान में उस बेसिंग को भी सिंग दे दिया जाएगा और कहा जाएगा, जा इंतकाम ले ले और उसके बाद तुम मिट्टी हो जाओ। लेकिन इंसान के लिए नहीं है, इंसान को क्या होना है, वहां पर एक एक नेकी के लिए तरस जाएंगे, वो कहेगा कि मुझे बदला नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारी नेकियां चाहिए, क्योंकि नेकियों के जरिए से मुझे जन्नत में जाना है। अब क्या होगा, आदमी ने किसी की इज्जत और आबरू पे कुछ किया है, किसी के खिलाफ गलत कमेंट किया है, गलत बातें बताया है, गइबत किया, चुगलखोरी किया है, उसकी इज्जत को किसी के सामने उछाला है और उसके बारे में गलत बातें बताया है। याद रखो, एक मुसलमान की इज्जत और आबरू को अल्लाह ताला ने इतना मुकाम दिया है जैसे काबे का तकद्दस है, जैसे जैसे अशहूर हुरम है, जैसे अरफा का दिन है, अरफा का मैदान है, जैसे मक्का है, हुदूद हरम है। नबी ने क्या फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर खुतबा देते हुए फरमाया, लोगों, तुम्हारे माल और दौलत, तुम्हारे इज्जत और आबरू आपस में ऐसे हराम है, इन अमवालकुम व अरादकुम हरामुन अलैकुम कउरमति यौमिकुम हादा, जैसे आज का दिन मोहतरम है, फी बलदिकुम हादा, ये शहर जैसे मोहतरम है, और कहा के देखो आज का दिन जैसे मोहतरम है। अल्लाह अकबर, हमें तो बहुत फिक्र होती है, हुदूद हरम में गलत काम नहीं करना है।
कभी हमने सोचा है हम किसी की इज्जत उछाल रहे हैं पीठ पीछे और हमें एहसास भी नहीं है हमारी नेकियां बर्बाद हो रही है, हमें पता भी नहीं, एहसास भी नहीं, शोर नहीं, शैतान हमें कहां से, हम दूसरे इबादत तो कर रहे हैं लेकिन शैतान यहां से हमें बर्बाद कर रहा है। हाजरीन, ऐसा मुफलिस कंगाल कल कयामत के मैदान में बहुत सारी नेकियां लेकर आया है, अब उसके बाद लाइन पर लगे हुए हैं, किसी की इज्जत आबरू पे हमला किया, किसी पर गलत इल्जाम लगाया, किसी के माल हड़पा और किसी के जिस्म जान पे जुल्म किया, तो जिस्म जान और माल और इज्जत आबरू सब लाइन में होंगे। कहा जाएगा माफी मांग लो, कि नहीं हम लोग यहां नहीं करना माफ, अब वहां नहीं तो कुछ नहीं कर सकते। अब कहा जाएगा ठीक है काम करो, अब क्या है, कुछ तो नहीं है, इसके पास माल और दौलत तो नहीं है, इसके नेकियां उठाकर उनको दे दो, नेकियां तकसीम हो जाएंगी, नेकियां खत्म हो गई हैं। अब लोग और भी खड़े हैं, लोग और भी खड़े हैं, सिर्फ नमाजों की पाबंदी कर लेने से काफी नहीं हो जाएगा, बड़े नमाजी हैं, फजर के पहली सब के मुसल्ली हैं, बड़े तिलावत करने वाले हैं, अस्कार करते हैं, फजर के सूरज तुलू होने के बाद श्रात वगैरह सब के एहतमाम हैं, लेकिन तुमने गीबत और चुगलखोरी की है, गलत कमेंट किया है, गलत बातें की हैं, याद रखो सब अल्लाह के पास पकड़े जाएंगे। अब और भी लोग हैं, अब कहेंगे चलो ये जो बंदा जिसकी गीबत किया है उसकी गुनाह उठाकर इसके सर डाल दो, अब वो गुनाह से बच जाएगा और जन्नत में चला जाएगा। अब ये इंसान जिसने नेकियां करके नेकियां किया है, दूसरों के गुनाह अपने सर लेकर अब उसको फतूरहत अलैहि, उस पर डाल दिया जाएगा सारे गुनाह, थुम्मा तुरहत नार, अब उसको नार में जहन्नम में डाल दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, सोचे हुकूकुल इबाद की क्या अहमियत है मेरे भाइयों। वो बनी इसराइल के तीन आदमी, सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है, जो तेज तुंद आती और बारिश के दिन जाकर एक गार में पना ले लिए, गार का मुंह चट्टान में आके बंद कर दिया है, उन तीनों ने क्या नेकी का हवाला दिया? नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, खैरात? नहीं, हुकूकुल इबाद का हवाला दिया। तीनों के तीनों ने हुकूकुल इबाद अल्लाह के बंदों के साथ नेक सलूक किए, सो वो बच गए। याद रखो शैतान ने क्या किया था, कुफर किया, शिर्क किया, नमाज छोड़ा नहीं, बल्कि उसने क्या किया था, हुकूकुल इबाद में कोताही की, आदम अलैहिस्सलाम पे हसद किया, आसमान पे पहला गुना यही हुआ हसद, और उसके रिएक्शन में वो बर्बाद हुआ, जमीन में पहला गुना हुआ हसद, सगा भाई काबिल ने हाबिल पे हसद किया, सो बर्बाद हुआ। याद रखो ये बहुत खतरनाक मर्ज है, आज हम उम्मत मुस्लिमा में ये इतना ज्यादा सिरायत कर गया है ये मर्ज, आज उम्मत का बहुत बड़ा मर्ज है ये ट्रेजिडी है, ये अलमिया है, हसद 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 बॉक्स, और उसके रिएक्शन रिएक्शन, गीबत चुगलखोरी गीबत चुगलखोरी, ये बात वो बात, सारी नेकियां बर्बाद कर रहे हैं हम। और शैतान हमें देखो, जिनको शिर्क नहीं करवा सकता है वो क्या करता है, आहिस्ता आहिस्ता इन राहों से आता है और नेकियों को बर्बाद करता है। सोचने की बात है, हुकूकुल इबाद की बड़ी अहमियत है। कल पुल सिरात पे नीचे जहन्नम, ऊपर पुल सिरात, बाल से ज्यादा बारीक और ब्लेड से ज्यादा तेज, खुर से ज्यादा तेज, बाल से ज्यादा बारीक, ऐसे बीच पे से हमें और आपको गुजरना है, पुल सिरात पर से गुजरना है, और नीचे दहकती हुई जहन्नम जो कट के गिरा गया, वहां पर हुकूकुल इबाद आएंगे। हदीस में साफ हदीस सरात के साथ कि पुल सिरात पे खड़ी हो जाएगी कौन कौन, कहा कि एक तो पुल सिरात पे अमानतदारी और रिश्तेदारी, अमानतदारी और रिश्तेदारी दोनों खड़ी हो जाएगी, हमारा हक दे के जाओ, हक दे के जाओ, नहीं दोगे कट के गिरो। अल्लाह अकबर, आज रिश्ते नाते को ऐसे काटा जाता है मामूली मामूली बातों की वजह से, रिश्ते में खटास दरार और सालों साल बातचीत में कुछ नहीं है, रिश्ते नाते में देखो अल्लाह के लिए डरना पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह ने अपने नाम के साथ उसका नाम रखा रहीम रहमान से है, कम से कम अल्लाह के वास्ते इसको निभाए चलो, जात को उनके शर से बचो लेकिन कम अज कम निभाए चलते रहना चाहिए। और दूसरी चीज है अमानतदारी, अमानतदारी किसके ताल्लुक से, वही मैंने शुरू में आयत पढ़ी है, अंतु अद्दुल अमानाती इला अहलीहा, अल्लाह के हक अल्लाह के बंदों के हुकूक, ये सारे के सारे बात इसमें दाखिल है। हाजरीन, आखिरी बात समाप्त फरमाए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बेहतरीन बात कही कि देखो
हक किसी को दे देने से ना हक वो हक उसका नहीं हो जाता है। माँ बाप से औलाद में से एक ने कुछ जमीन प्रॉपर्टी लिखवा ली जबरदस्ती और कोर्ट करके केस कचहरी करके जीत गया, जीत जाने से उसकी वो प्रॉपर्टी बनती नहीं है। याद रखो नबी ने फरमाया दो आदमी आता है फैसला लेके, चर्ब जबानी से एक आदमी जीत जाता है जबकि हक उसका नहीं है, और एक आदमी मुंह मारा बोल नहीं सकता है, बोल नहीं सकता है, और जबकि वो हक पे है वो हार जाता है। अगर मैंने ऐसा कोई फैसला कर दिया है जहन्नम का टुकड़ा मैंने उसको दिया, क्योंकि हुकूकुल इबाद है ये, जहन्नम का टुकड़ा मैंने उसको दिया है। और हाकिम वक्त से अगर कभी ऐसा हो जाए किसी मामलात में, अगर वो पूरे कोशिश के बावजूद वो कोशिश किया जाहिरी तौर पर कि हक बातिल मालूम करे लेकिन वो जस्टिफाई नहीं कर सका, तो अल्लाह ताला उसको माफ करेगा। नबी से नबी ने कहा अगर मुझसे हो जाए अल्लाह उसको माफ करेगा, लेकिन जो पीछे कमेंट करते अल्लाह उनको माफ नहीं करेगा। हाँ, आपको अगर कुछ मामला है जाके जो जिम्मेदार है हाकिम वक्त, उनसे जाके डायरेक्ट पूछो, उनसे जाके ये बताओ इसलाह करना इफसाद नहीं करना है, इसलाह करना ये काम कर रहे हैं इसलाह ऐसा होना ये करो आप मशवरा दो, लेकिन ये फितना फसाद ले जाके दुनिया में ढिंडोरा पीटे, वहां बताए यहां बताए, यहां करे वहां करे, पीछे करे ये करे वो करे, याद रखो ये जो है अच्छे मुत्तकी परहेजगार लोगों के और मनहजे सलफ भी ये नहीं है। हाकिम वक्त से अगर कुछ गलती हो रही है आके सामने बताओ, टेबल पे बताओ, डिस्कस करो, यही सलफ का तरीका। पीछे बताना ये गइबत भी है, चुगलखोरी है, और ये इस्लाह नहीं इफसाद है। आप फितना फसाद करना चाहते हो, आप इस्लाह नहीं चाहते हो, आप हमदर्द और खैर का ना कौम और मिल्लत के हो, ना आइम्मा के हो, और ना ही जो जिम्मेदार उनके हो, ना अल्लाह के हो, ना अल्लाह के घरों के हो, आप हर चीज को हसद करना चाहते हो, हर चीज उसको काटना चाहते हो कि नहीं ये तरक्की उनको भा नहीं रही है। याद रखो मेरे भाइयों, ये सब चीजें बहुत माशरे को तबाह और बर्बाद करता है। इंसान एक दो आदमी और गिने चुने लोग होते हैं, इनकी वजह से माशरा तबाह और बर्बाद होता है, सारी जिम्मेदारी उनकी होती है। इसलिए याद रखो मेरे भाइयों, नबी ने फरमाया मैं इसको जहन्नम का टुकड़ा दे रहा हूं और ये हक उसका नहीं होता है, और इसीलिए हमें चौकन्ना रहते हुए हुकूक को अल्लाह के लिए अदा करना है। नबी ने फरमाया आज दुनिया में मन का नतल हो मदलिमा लिआखी मिन इर्द, अगर किसी के पास किसी के भाई की तरफ से किसी भाई पर उसकी इज्जत और आबरू उसके हुकूक के ताल्लुक से कोई कोताही, इज्जत और आबरू पे हमला, उसके माल और दीनार के ताल्लुक से कुछ हमला हुआ है, जिस्म जान पे जुल्म हुआ है, दुनिया में मामला सॉल्व कर लिया करो, यहाँ पैसा दे सकते हो कुछ कर सकते हो, लेकिन क़यामत के दिन कोई पैसा कुछ नहीं होगा, वहां पर हम मुफलिस और कंगाल हो जाएंगे। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको हुकूकुल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद में चौकन्ना रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।